क्या सोल्डरिंग आयरन धीरे धीरे गर्म होता है? तो इसका कारण है ये डायोड, जिसका नंबर है 4007। इसको हटा देंगे। इसको हटाने के बाद इसमें ब्रिज रेक्टिफायर डायोड को बनाकर इस सोल्डरिंग आयरन में लगा देंगे। इसको लगाने से सोल्डरिंग आयरन जल्दी गर्म होगा और अच्छे से वर्क करेगा। ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इंस्टाग्राम में देख रहे हैं तो मुझे फॉलो ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।